बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ईसानुलक है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप जब भी अपने घर का लेंटर डाल रहे हो, सरिया बांधते वक्त ये गलतियां आपने कभी भी नहीं करनी दौरान कंस्ट्रक्शन। जैसे ही आपके घर की लेंटर शटरिंग कंप्लीट हो जाए, उसके बाद आपने स्टील फिक्सिंग करवाना होता है। लेंटर शटरिंग का लेवल अच्छे तरीके से चेक करें। इसमें जो स्पेस होती है उसको अच्छे तरीके से क्लोज करें। लोहे वाली अगर आप शटरिंग कर रहे हैं, उसके अंदर टेपिंग लाजमी करवाएं। उसके बाद 10 से 12 अहम चीज़ें हैं जो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि सरिया जब बांधना है तो कौन सी गलतियां नहीं करनी। सबसे पहले आपने स्ट्रक्चर, पहला पॉइंट ये है कि स्ट्रक्चर की ड्राइंग लाजमी बनवा लेनी है। डाई स्टोरी, ट्रिपल स्टोरी, सिंगल स्टोरी, जब भी जैसे भी आप घर बनवा रहे हैं, सरिया की स्ट्रक्चर ड्राइंग लाजमी बनवानी होती है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है सरिया के दरमियानी फैसला को गलत रख देना। जो लैप होती है कम रख देना। जंग लुदा लोकल 40 ग्रेड सरिया इस्तेमाल करना नहीं चाहिए, 60 ग्रेड सरिया इस्तेमाल करना चाहिए। कॉलम और बीम में स्लैब का गलत साइज रख देना। नीचे स्पेसर ना रखना। इलेक्ट्रिक का काम जब भी कर रहे हों तो उसके दौरान कटिंग कर देना, एक्स्ट्रा कटिंग कर देना। कॉलम और बीम्स के जो जॉइंट होते हैं उसकी इजाफी मजबूती ना करना। एक्स्ट्रा बार ना डालना जहाँ पे आपकी वॉल्स आ रही हैं। कंक्रीट डालने से पहले फाइनल चेकिंग ना करना। ये जितनी भी चीज़ें हमने आपको इस वीडियो में बताई हैं, ये बेसिक चीज़ें हैं, ये बहुत ही बेसिक चीज़ें, इनका आपने लाजमी ख्याल रखना होता है। लाहौर में अगर आप ए प्लस क्वालिटी कंस्ट्रक्शन की सर्विस चाह रहे हैं, हमारी कंपनी पूरे लाहौर में ए प्लस क्वालिटी कंस्ट्रक्शन की सर्विस दे रही है, जिसमें ग्रे स्ट्रक्चर प्लस फिनिशिंग दोनों की सर्विस दे रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी, इसको आपने ज़्यादा से शेयर करना है, पेज को फॉलो कर लें ताकि कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक इजीली पहुंचती रहे। दुआओं में याद रखिएगा। अगर आप कंस्ट्रक्शन खुद करवा रहे हैं, पेज को फॉलो कर लें ताकि कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक इजीली पहुंचती रहे।